Hi friends, thank you all that because you all friend have liked my video and viewed my video. So friends, today the topic which I have decided to give a brief but concrete idea is the emergency power of the president. In our constitution, emergency power has been an extraordinary power given to the president. As we know that the president is the executive head, all executive powers are vested with our president. The emergency has been categorized into three types in our Indian constitution. First is Article 352, that is national emergency. Second is Article 356, that is state emergency. In fact, it is called presidential rule. And third is financial emergency, that is under Article 360. So friends, 352, 356 and 360, these three articles are related to emergency power of the president. Okay, then you have to understand why emergency is imposed, where emergency can be imposed, and what is the effect of the emergency proclamation. I have observed that in various civil services examination, especially in mains examination, the power of emergency of the president has been asked in many examinations. What is the power of emergency of the president? What is the effect? In what circumstances emergency can be imposed? In fact, in PT and preliminary examination of civil services, such kind of questions are asked. So, under Article 352, it is related to national emergency. National emergency is imposed either in the whole country or in a part of the country. So friends, aapko ye samajhna hoga ki emergency jo hota hai under Article 352 wo pure country mein lagaya ja sakta hai ya part of the country mein lagaya ja sakta hai. Ye aap apne mind mein bana kar rakhiye. Means this is the very much important and significant aspect of the national emergency, that either the whole country will be imposed with national emergency or part thereof can come into emergency under Article 352. 352 proclaim karne ka power president ko diya gaya hai on the recommendation of the cabinet ministers, in which the advice of the cabinet ministers will be binding to the president. Okay? Now, in what circumstances proclamation of the national emergency can be imposed? There are three criteria, three situations, three circumstances. मतलब तीन ऐसे situation हैं जिसमें Article 352 के तहत national emergency launch किया जा सकता है, proclaim किया जा सकता है. Amendment के पहले emergency launch करने का जो तीन criteria था, war, external aggression और इंटरनल डिस्टरबेंस. तो अमेंडमेंट होने के बाद इंटरनल डिस्टरबेंस को हटा दिया गया और उसमें लिखा गया आर्म रिवेलियन. तो तीन फैक्टर्स हैं वॉर के केस में. अगर वॉर हो रहा है इंडिया का किसी और कंट्री के साथ, इन दैट केस नेशनल इमरजेंसी कैन बी प्रोक्लेम्ड. अगर एक्सटर्नल एग्रेशन है, इन दैट केस नेशनल इमरजेंसी कैन बी इम्पोज अंडर आर्टिकल 352. And third is rebellion, internal disturbance. In simple internal disturbance has been removed by the 44th Amendment Act 1978. So armed rebellion has been inserted on the place of internal disturbance. So in case of armed rebellion inside the country, national emergency can be imposed under Article 352. These are the three criteria. Okay, now national emergency can be imposed in the occurrence of these circumstances or
इन द प्रिजम्पशन और इन द थ्रेटनिंग और इन द चांसेस ऑफ द अकरिंग सच काइंड ऑफ इवेंट्स. इफ दीज थ्री काइंड्स ऑफ द क्राइटेरिया आर अबाउट टू मीट, अबाउट टू कम, मीन्स इट हैज नॉट रियली कम, बट इफ इट इज अबाउट टू कम, इन दैट केस ऑल्सो नेशनल इमरजेंसी अंडर आर्टिकल 352 कैन बी प्रोक्लेम बाय द प्रेसिडेंट. अब है कि प्रोक्लेमेशन जो है, एक बार प्रोक्लेमेशन हो जाने के बाद क्या क्या प्रोसीजर है. जैसे सपोज अभी प्रोक्लेमेशन हो गया नेशनल इमरजेंसी का, तो उसके बाद क्या है, तो दैट प्रोक्लेमेशन शुड बी पास्ड बाय द हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट, मीन्स राज्यसभा और लोकसभा दोनों के द्वारा पास होना चाहिए. अब सर्कमस्टांसेस ऐसा भी हो सकता है कि अगर राज्यसभा है और लोकसभा डिसॉल्व हो चुकी है, इन दैट केस व्हाट विल हैपन. ओके, तो देखिए सबसे पहले आपको ये रखना है कि जब भी प्रोक्लेम नेशनल इमरजेंसी प्रोक्लेम किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, दैट शुड बी पास बाय द हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट विदिन वन मंथ. ओके, वन मंथ, विदिन वन मंथ दैट शुड बी पास्ड. अब यहां क्वेश्चन ये रेज होता है कि अगर लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है तो क्या इन दैट केस में राज्यसभा के द्वारा पास होने के बाद ये नेशनल इमरजेंसी जो प्रोक्लेम हुआ वो कंटिन्यू होगा, अप्रूवल या डिसअप्रूवल, अप्रूवल कुछ भी होता है, अप्रूवल या डिसअप्रूवल बाय द काउंसिल ऑफ द स्टेट्स, इफ हैपेंस, इफ इट टेक्स प्लेस, देन व्हाट विल हैपन इन द केस ऑफ डिसॉल्यूशन ऑफ द और डिसॉल्यूशन ऑफ द हाउस ऑफ द लोकसभा, लोकसभा के डिसॉल्यूशन के बाद. तो यहाँ पर आप एक पॉइंट याद रखिए कि लोकसभा का इम्पोर्टेंस बहुत ही हाई है इस केस में. इसलिए जब भी राज्यसभा पास करती है, ये लोकसभा के द्वारा पास होना जरूरी है. तो अगर लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है इन बिटवीन में, तो लोकसभा के रिकॉन्स्टिट्यूशन, मतलब इलेक्शन होने के बाद, आफ्टर रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द लोकसभा, दैट शुड बी पास विदिन 30 डेज ऑफ द रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द न्यू लोकसभा. ओके, मीन्स 30 डेज के अंदर उसे पास करना होगा अप्रूवल के लिए या डिसअप्रूवल के लिए. ठीक है, मतलब ये हुआ कि काउंसिल ऑफ स्टेट के सिर्फ पास करने से ये नेशनल इमरजेंसी कंटिन्यू नहीं हो सकता है, अप्रूव नहीं हो सकता है, डिसअप्रूव नहीं हो सकता है. लोकसभा का भी अप्रूवल रिक्वायर्ड है, इट मीन्स कि दोनों हाउसेज का अप्रूवल या डिसअप्रूवल रिक्वायर्ड है. ठीक है, अब ये हो गया. अब सपोज कीजिए कि रिजोल्यूशन हो गया और रिकॉन्स्टिट्यूशन होने के बाद विद इन वन मंथ, नॉट वन मंथ एग्जैक्टली 30 डेज, इफ इट इज पास, देन द प्रोक्लेमेशन नेशनल इमरजेंसी विल कंटिन्यू फॉर द 6 मंथ फ्रॉम द डेट ऑफ इट्स पासिंग इन द लोकसभा. मीन्स कि ये सपोज, अब यहाँ पे देखिएगा कि 6 मंथ से ज्यादा नेशनल इमरजेंसी भी कंटिन्यू हो जाता है. कि सपोज नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर हुआ, उसके बाद लोकसभा डिसॉल्व हो गया, फिर उसके इलेक्शन में 2-3 महीने लगेंगे, 6 महीने मैक्सिमम लग सकते हैं जो भी दिया हुआ है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में. तो अगर 2-3 महीने में इलेक्शन होता है, रिकॉन्स्टिट्यूशन होता है लोकसभा का, और लोकसभा जब बैठती है, न्यूली रिक्रूटेड लोकसभा जो होता है उसके विदिन 30 डेज में पास होता है, तब वो प्रोक्लेमेशन फिर कंटिन्यू होता है. मतलब पहले से कंटिन्यू होता आ रहा है और अगेन इसका अप्रूवल मिलता है, तो इट विल गो ऑन इन कंटिन्यूटी. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कि आर्टिकल, कुछ फंडामेंटल राइट्स भी वायलेट होते हैं और कुछ नहीं भी होते हैं. तो जब आप आर्टिकल 359 पढ़ेंगे, इन दैट आर्टिकल इट हैज बीन रिटन दैट द विथ द प्रोक्लेमेशन ऑफ द नेशनल इमरजेंसी बाय द प्रेसिडेंट, फंडामेंटल राइट्स विल ऑल्सो बी सस्पेंडेड बाय द ऑर्डर ऑफ द प्रेसिडेंट. अब यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखना हो कि ऑर्डर ऑफ द प्रेसिडेंट जो है वो नेसेसरी है. उस ऑर्डर में स्पेशली मेंशन किया जाता है कि कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो सके होंगे और कौन से नहीं. तो आर्टिकल 359 में लिखा हुआ है कि फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 20 एंड 21 कैन नॉट बी सस्पेंडेड इवन इन द केस ऑफ प्रोक्लेमेशन ऑफ नेशनल इमरजेंसी अंडर आर्टिकल 352.
ठीक है, मतलब जब नेशनल इमरजेंसी इम्पोज होता है, प्रोक्लेम किया जाता है, तो उसमें आर्टिकल 20 और 21 का सस्पेंशन नहीं किया जा सकता है। आप इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ आर्टिकल 20 एंड 21। ठीक है, उसी तरह से फिर अब चूंकि आपको बताया हूं कि तीन क्राइटेरिया है जिसके आधार पर नेशनल इमरजेंसी लॉन्च हो सकता है, तो वो तीन क्राइटेरिया में एक क्राइटेरिया ऐसा है जो इंटरनल आर्म रिवेलियन है, आर्म रिवेलियन। द इन द केस ऑफ आर्म रिवेलियन, ठीक है, आर्टिकल 19 कैन नॉट बी सस्पेंडेड। आर्टिकल 19 इन द केस ऑफ इमरजेंसी, नेशनल इमरजेंसी प्रोक्लेम्ड अंडर आर्टिकल 352 कैन नॉट बी सस्पेंडेड। ये चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि ये ऐसा सिचुएशन है। इसका मतलब ये हुआ कि आर्टिकल 19 नेशनल इमरजेंसी के केस में भी सस्पेंड होता है। मतलब ये हुआ कि अगर पीटी में या कहीं भी पूछा जाता है कि कौन कौन से आर्टिकल फंडामेंटल राइट्स हैं जो नेशनल इमरजेंसी के प्रोक्लेमेशन के साथ ही नल एंड वॉइड हो जाता है या सस्पेंड हो जाता है, नॉट नल एंड वॉइड, सस्पेंड हो जाता है, तो आपका पहला आंसर होना चाहिए 20 एंड 21। ओके, उसके बाद 19 भी इसमें इंक्लूड होता है, ठीक है, जो सस्पेंड नहीं होगा, लेकिन उस केस में है कि अगर नेशनल इमरजेंसी आर्म रिवेलियन के द्वारा मतलब ग्राउंड पे डिसाइड किया गया है, प्रोक्लेम किया गया है, लॉन्च किया गया है, तो आर्टिकल 19 के जो 6 फंडामेंटल राइट्स हैं वो भी खत्म नहीं होंगे। ठीक है, ये हो गया आपका आर्टिकल 352 का फर्स्ट इफेक्ट। सेकेंड इफेक्ट है कि जैसे ही इमरजेंसी लॉन्च होता है, इमिडिएटली जो है सेंटर जो है स्टेट सेंटर के पास सारे पावर्स आ जाते हैं, और एग्जीक्यूटिव पावर्स एंड लेजिस्लेटिव पावर बोथ आर बिस्टोर्ड विद द पार्लियामेंट। मीन्स कि जितने भी लेजिस्लेटिव पावर हैं और एग्जीक्यूटिव पावर हैं, इवन स्टेट के या किसी भी जिस पार्ट में डिक्लेयर हुआ है वहाँ पे, उस केस में, उस सब्जेक्ट में, भले वो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, सब्जेक्ट से मतलब यूनियन लिस्ट 1, 2, 3 जिससे भी हो, उसमें पार्लियामेंट को पावर दिया जाता है। ठीक है, अब यहां पे देखिए थोड़ा सा एक ट्विस्ट है। कभी कभी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैंने तो देखा नहीं है, लेकिन व्हेन समटाइम्स इट मे बी आस्क्ड इफ नेशनल इमरजेंसी इज प्रोक्लेम्ड इन अ पार्ट ऑफ अ कंट्री, नॉट इन द होल कंट्री, इन दैट केस व्हाट काइंड ऑफ एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव पावर विल बी प्रोवाइडेड टू द पार्लियामेंट। तो मैं बता दूं कि नेशनल इमरजेंसी प्रोक्लेम होने के सिचुएशन में भी, चाहे वो पार्ट में हो या होल कंट्री में हो, पार्लियामेंट को पूरा पावर मिलेगा। ओके, तो ये हो गया आपका 352। अब आ जाइए आर्टिकल 356। फ्रेंड्स, मैं इसलिए आपको ये आज टॉपिक लिया क्योंकि इससे रिगार्डिंग पीटी में, मेंस में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैंने सोचा कि आई शुड गिव अ गुड आइडिया सो दैट यू कैन यू मे बी एबल टू राइट समथिंग। तो नाउ कम टू द आर्टिकल 356। 356, सॉरी, बिफोर स्टार्टिंग 356 आई वॉन्ट टू टेल यू दैट 352 नेशनल इमरजेंसी जो है वो एक बार में 6 मंथ के लिए होता है, ठीक है, और ये हर नेक्स्ट 6 मंथ के लिए पार्लियामेंट का अप्रूवल जरूरी है, ये पास होना जरूरी है। अगर पार्लियामेंट डिसअप्रूव कर देती है तो ये सीज कर जाएगा, और अप्रूव कर देती है तो कंटिन्यू हो जाएगा। एक पॉइंट और है, वो है कि अगर डिसअप्रूवल या डिसअप्रूव करना है या इन बिटवीन प्रोक्लेम नेशनल इमरजेंसी के दरमियान अगर इसको ख़त्म करना है तो उसका एक कोरम पूरा होना चाहिए इसको लाने के लिए। वो है कि 1/10 जो है टोटल मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट मीन्स हाउस ऑफ पीपल में 1/10 मेंबर जितने भी हैं उसके 1/10 मेंबर को एक नोटिस देना होता है स्पीकर को या प्रेसिडेंट को कि ये प्रोक्लेमेशन को अब खत्म कर दिया जाए। देन ओनली सच काइंड ऑफ प्रोसीजर और डिसीजन विल बी टेकन इन टू द पार्लियामेंट। ओके फ्रेंड्स, अब ये है कि अगर इस केस में डिसअप्रूवल करना है
तो 1/10 ऑफ द टोटल मेंबर ऑफ द हाउस ऑफ द लोकसभा मींस लोकसभा हाउस ऑफ द पीपल शुड गिव अ रिटन इंटीमेशन रिटन नोटिस टू द आइदर टू द स्पीकर और टू द प्रेसिडेंट एंड अ स्पेशल सिटिंग शैल बी हेल्ड विद इन 14 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ द नोटिस. अगर डेट जिस डेट को नोटिस मिला है स्पीकर और लोकसभा स्पीकर या प्रेसिडेंट को उसके विद इन 14 डेज में एक स्पेशल सीटिंग अरेंज किया जाएगा. आर्टिकल 356 इज विथ रिगार्ड टू द प्रोक्लेमेशन ऑफ प्रेसिडेंट रूल. प्रेसिडेंट रूल जो है दिस इज द पावर ऑफ द प्रेसिडेंट विच कैन बी प्रोक्लेम्ड by the president on the ground of his or her satisfaction. अब इसका मतलब ये हुआ कि जब president का rule तब launch किया जाएगा या declare किया जाएगा जब कोई state में internal disturbance या internal problem, constitutional conundrum ऐसा create हो गया है कि that state is not in a capacity to work as per the provisions of the Indian constitution. एक कंडीशन ये हुआ. दूसरा हुआ कि गवर्नर विल गिव अ रिपोर्ट विथ रिगार्ड टू द सिचुएशन टू द प्रेसिडेंट आस्किंग फॉर और रिक्वेस्टिंग फॉर प्रॉपर एक्शन टू टैकल सच काइंड ऑफ सिचुएशन. ओके, और ये एक फैक्टर हुआ. दूसरा फैक्टर होता है कि अगर सेंटर को ऐसा लगता है व्हेन द सेंटर इज अंडरस्टैंड डीमिंग इट means when it is understood by the center that the state is not working as per the guidance given by the center to the state. Article 355 is with regard to the direction duty of the union to protect the state. Okay, तो जब center कोई direction देता है या protect करने की duty होती है center के पास, in that case also center itself can recommend for the presidential rule in the state. Okay, so these two grounds are there. First, कि governor एक report submit करता है president के पास कि state में constitutional situation prevail नहीं कर रहा है, constitution के according government is not running, situation ही बहुत ही grim हो गया है, uncontrollable हो गया है, तो एक proper action लिया जाए. In that case, if president is satisfied, then president can impose president rule in that state. सेकेंड है कि अगर सेंटर ने कोई डायरेक्शन दिया है, इन दैट केस डायरेक्शन इज बीइंग नॉट बीइंग कंप्लाइड बाय द स्टेट, या सेंटर की एक ड्यूटी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि स्टेट को प्रोटेक्ट करें, और ऐसे केस में अगर कोई भी प्रॉब्लम उसे दिख रहा है और पार्लियामेंट इज अंडरस्टैंडिंग और थिंकिंग दैट द सिचुएशन हैज बीन इन सच ए क्रिटिकल सिचुएशन दैट अ प्रॉपर एक्शन शुड बी टेकन, इन दैट केस ऑल्सो प्रेसिडेंट रूल कैन बी इम्पोज्ड. ओके, नाउ effect of the president rule. With the proclamation or with the declaration of the president rule, state executive power is taken by the parliament. How parliament? By the president, or the executive works of the state will be discharged by the president himself or by the subordinates appointed by him. ठीक है, एक चीज हो गया. दूसरा, लेजिस्लेटिव पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास चला जाता है. मीन्स ऑल एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ द स्टेट इज डिस्चार्ज बाय द पार्लियामेंट. ठीक है, मतलब डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली स्टेट्स पावर इज डिस्चार्ज बाय द सेंटर इन द नेम ऑफ प्रेसिडेंट और by the subordinates appointed by the center or the president. Okay, मैं center और president इसलिए बोल रहा हूँ कि president का most of the work जो है that is being done by the president on the recommendation of the cabinet ministers, prime ministers. Okay, इसलिए अब यहाँ पे है एक situation. UPSC में recently पूछा गया था कि proclamation होने के बाद, presidential rule impose होने के बाद state के legislative पर क्या इफेक्ट होगा. तो देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि जब
इमरजेंसी लॉन्च होता है, प्रेसिडेंट रूल लॉन्च होता है, डिक्लेयर किया जाता है, तो लेजिस्लेटिव बॉडी जो है उसको सस्पेंड किया दिया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, सस्पेंड कर दिया जाता है, ना कि डिसॉल्व कर दिया जाता है। ठीक है, अब डिसॉल्यूशन और सस्पेंशन का जो पावर है फुल्ली प्रेसिडेंट के पास चला जाता है। तो आइदर प्रेसिडेंट कैन डिसॉल्व और सस्पेंड द लेजिस्लेटिव और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा कि ये सस्पेंड होता है या नहीं होता है। ऑल एग्जीक्यूटिव पावर और लेजिस्लेटिव पावर आर बीइंग कंट्रोल्ड बाय द सेंटर। ये सब इफेक्ट है। ठीक है, अब है कि जब डिक्लेरेशन ऑफ द प्रेसिडेंट रूल हो गया है तो उसको पास करने का या प्रोसीजर क्या है। तो विद इन 2 मंथ्स पार्लियामेंट के द्वारा इसे पास कर देना होगा। इट शुड बी पास्ड बाय द पार्लियामेंट विद इन 2 मंथ्स ऑफ द फ्रॉम द डेट ऑफ द प्रोक्लेमेशन ऑफ द प्रेसिडेंट रूल। ठीक है, फर्स्ट। सेकेंड है कि अगर पार्लियामेंट में लोकसभा नहीं है या डिसॉल्व हो गया है तो सेम कंडीशन है प्रेसिडेंट नेशनल इमरजेंसी के केस में जो था कि विद इन 30 डेज। सो प्रेसिडेंट रूल डिक्लेरेशन शुड बी पास बाय द पार्लियामेंट विद इन 2 मंथ्स, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, इफ लोकसभा इज डिसॉल्व, इफ लोकसभा इज डिसॉल्व इन बिटवीन, देन इट शुड बी पास विद इन 30 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ द रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द हाउस ऑफ द लोकसभा, हाउस ऑफ द पीपल मीन्स लोकसभा। ओके, तीसरा पॉइंट जो याद रखने के लिए है कि वंस डिक्लेरेशन इज वैलिडेटेड मीन्स पास्ड अप्रूव्ड बाय द पार्लियामेंट, इट विल कंटिन्यू फॉर द 6 मंथ इन कंटिन्यूअसली इट 6 मंथ जो चलता रहेगा। इन बिटवीन, प्रोवाइडेड कि इन बिटवीन डिस अप्रूवल प्रोसीजर इज नॉट पास बाय द पार्लियामेंट। ओके, ठीक है। अब है कि मैक्सिमम कितना समय तक प्रेसिडेंट रूल इम्पोज किया जा सकता है। तो पहला एक पॉइंट में आपको जैसे नॉर्मल इन्फॉर्मेशन के लिए जो पीटी में पूछा जा सकता है कि फर्स्ट प्रेसिडेंट रूल कहाँ इम्पोज हुआ था, तो पंजाब में। ठीक है, अब मैक्सिमम कितना हो सकता है, तो मैक्सिमम जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार है 3 ईयर्स, मैक्सिमम 3 ईयर्स। लेकिन ये 3 ईयर लिमिटेशन जो है सिर्फ और सिर्फ पंजाब के केस में है जहाँ पे प्रेसिडेंट रूल जो है लगा था, सबसे पहले प्रेसिडेंट रूल लगा था, उसके बाद 1987 में 11 मई को 1987 के प्रेसिडेंट रूल जो लॉन्च हुआ था उसी के कंटिन्यूटी में अगर ये कंटिन्यू करना है तभी एक हो गया। ठीक है, दूसरा है कि मैक्सिमम जो लिमिटेशन है वो 1 ईयर है। ठीक है, 3 साल जा सकता है लेकिन आप लिमिटेशन देख लीजिए, मैक्सिमम 1 ईयर, मतलब 2 बार अप्रूवल मिलेगा प्रेसिडेंट रूल को पार्लियामेंट के द्वारा तो वो 6 मंथ करके कंटिन्यू होगा। लेकिन आफ्टर 1 ईयर अगर इसे कंटिन्यू करना है 3 साल के लिए, ठीक है, मैक्सिमम जो 3 ईयर है वो, उस केस में 2 कंडीशन प्रिवेल होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा रोल जो होता है फिर इलेक्शन कमीशन का होता है। पहला कि प्रेसिडेंट के द्वारा नेशनल इमरजेंसी किसी भी पार्ट में या होल कंट्री में नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया गया हो, वैसे केस में अगर प्रेसिडेंट रूल एक पर्टिकुलर एरिया में लगाया गया है या कंटिन्यू करना है, इन दैट केस में ये एप्लीकेबल हो सकता है। ठीक है, दूसरा, इलेक्शन कमीशन जो है ये फुल्ली सर्टिफाई करके ये लिख के देती है कि उस स्टेट में ऐसा सिचुएशन अभी प्रिवेल नहीं कर रहा है, ये प्रॉपर सिचुएशन पर प्रिवेल नहीं हो रहा है जिसके कारण इलेक्शन कंडक्ट नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो 2 ऐसा रीजन है जो कि आपके पीटी और मेंस में लिखने के दरमियान या पीटी में पूछा जाए तो आंसर दे सकते हैं। पहला सिचुएशन है कि इफ नेशनल इमरजेंसी इज प्रोक्लेम्ड, इस नेशनल इमरजेंसी इज प्रोक्लेम्ड इन अ कंट्री और इन ए पार्ट ऑफ अ कंट्री और इन दैट स्टेट, इन दैट केस प्रेसिडेंट रूल कैन बी एक्सटेंडेड मोर देन 1 ईयर। ठीक है, सेकेंड है, इफ द इलेक्शन कमीशन सर्टिफाइज, मतलब रिटन सर्टिफिकेशन इज गिवन बाय द इलेक्शन कमीशन दैट अ प्रॉपर इलेक्शन कैन नॉट बी कंडक्टेड इन दैट स्टेट राइट नाउ,
In that case, emergency presidential rule can be extended more than 1 year. ठीक है, अब ये सारा अब इम्पैक्ट है. लास्ट जो है इम्पैक्ट होता है कि लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव हेड सब कुछ पार्लियामेंट के हाथ में चला जाता है. पार्लियामेंट बिकम्स सुप्रीम इन द केस ऑफ लेजिस्लेटिव एक्शन ऑफ द स्टेट, इन द केस ऑफ एग्जीक्यूटिव एक्शन एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ द स्टेट. अब यहाँ पर देखिए कि जब लेजिस्लेटिव असेंबली भंग नहीं होता है तो कुछ भी होगा तो पार्लियामेंट की डायरेक्शन के अनुसार ही लेजिस्लेटिव लॉ बनेगा. कोई भी अगर सपोज कोई लेजिस्लेटिव लॉ लेजिस्लेटिव असेंबली लॉ पास करती है बनाती है ठीक है अकॉर्डिंग टू द गाइडेंस डायरेक्शन, तो वो प्रेसिडेंट के लिए अप्रूव प्रेसिडेंट के कंसेंट या अप्रूवल के लिए चला जाता है. वहाँ पे सेंटर का पूरा कंट्रोल होता है ठीक है. और लास्ट में है सो फ्रेंड्स नाउ द लास्ट इमरजेंसी इज द फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360 हैज नॉट बीन लॉन्च येट has not been declared yet, but the same condition is here what the condition was prevailing with national emergency under article 352 means this should also be passed by the parliament within 30 days okay from the date of the proclamation under article 360 okay. ek cheez ho gaya. dusra hai कि इसके लॉन्च होने के बाद डिक्लेरेशन होने के बाद सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट या गवर्नमेंट के कोई भी इम्प्लाईज हैं का सैलरी में रिडक्शन किया जा सकता है ठीक है. तो नेशनल इमरजेंसी के लिए यही दो पॉइंट है जिसमें आपको हमेशा याद रखना है कि ये विद इन 30 डेज में ये पास हो जाना चाहिए पार्लियामेंट के द्वारा आफ्टर द प्रोक्लेमेशन ऑफ द नेशनल फाइनेंशियल इमरजेंसी अंडर आर्टिकल 360. और इसका इम्पैक्ट ये होता है कि किसी भी व्यक्ति किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉई या जैसे सुप्रीम कोर्ट है हाई कोर्ट है या बड़े बड़े जितने भी पोस्ट हैं उन सब का सैलरी में डिडक्शन किया जा सकता है सैलरी रिड्यूस किया जा सकता है और ये उस वक्त पार्लियामेंट के हाथ में होता है पार्लियामेंट के पावर होता है ओके फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स टुडे द पावर ऑफ द इमरजेंसी हैज़ बीन डिस्कस्ड हियर व्हिच इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर पीटी examination and mains examination. So friend, I hope that I have cleared your most of the doubts with regard to the emergency power of the president, and I hope that you will be able to understand all the eeps and buts and effect and reasons for the launching effect of the launching and procedure of the launching emergency presidential rule and financial emergency. So friends, I will humbly request you all, please like my video, subscribe my video and share with your friends who are also in this field for civil services preparation or who are very much anxious with regard to knowing about the presidential power. Okay friends, thank you.